चलो दोस्तों, तुम सब तैयार हो जाओ एक अनोखा नजारा देखने के लिए। तो ये थे 3 अंडे। हैरी मेरे इशारे पर चौथा अंडा पास करना और काला अगले इशारे पर 5वां पास करना। समझ गई ना? ठीक है। इस बार तो मैं किसी भी तरह 5 अंडों को जगल करके ही रहूंगा। अब नाश्ता क्या करेंगे? नामुमकिन। लगता है मैं कभी भी 5 अंडों को जगल नहीं कर पाऊंगा। बेहतर यही होगा कि मैं जगलिंग करना ही छोड़ दूं। लेकिन गमी, तुम्हें तो जगलिंग पसंद है। जैसे काला को कंग फू और मुझे मेरा दिमाग इस्तेमाल करके नई और अनोखी चीजें बनाना पसंद है। अपने आप पर भरोसा रखो गमी। शायद यही प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि मेरा कॉन्फिडेंस टूट रहा है, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा सोच रहा हूँ और बहुत ज्यादा सोचने की वजह से मैं परफॉर्म नहीं कर पा रहा। जो भी है, थोड़ी देर जाकर सो जाता हूँ। लेकिन आज रात हम सब मेरे घर पे वो मैजिक शो देखने के लिए मिल रहे हैं ना? गमी, पॉपकॉर्न भी तैयार है। सॉरी दोस्तों, पर इस हरे भरे गमी बेयर को थोड़ा आराम चाहिए। लगता है मैं तुम्हारी तरह जगलिंग कभी नहीं कर पाऊंगा। आई एम सो सॉरी, मैं तुम्हारा ट्रेडिशन फॉलो नहीं कर पाऊंगा जग्गी लाल। बैड जगलर, बैड जगलर। वाह, अगर मैं बैड जगलिंग के बारे में सोचता ही रहूंगा तो मुझे नींद कभी नहीं आएगी। जगलिंग को लेकर गमी काफी परेशान लग रहा था दोस्तों। उसे नींद आ जाएगी क्या? तो ये क्या है? एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि अच्छी नींद सारी प्रॉब्लम्स का कुदरती इलाज है। वो ठीक है। मेरे हिसाब से गमी को एक अच्छा जगलर बनने की चिंता न करते हुए बस जगलिंग करने का लुत्फ उठाना चाहिए। ओके, जब तक टीवी शो शुरू नहीं होता, क्यों ना मैं आपके सामने एक मैजिक ट्रिक पेश करूं। हाँ, ये लीजिए, एक कार्ड चुनिए, कोई भी कार्ड चुनिए। शायद ये वाला नहीं, ये वाला नहीं, वो वाला। मेरे पास सुबह होने तक का टाइम नहीं है ग्रैनी। हैरी, मैजिक शो का वक्त हो गया है। क्या सच में? देखिए, मैं अपनी आंखें बंद कर रहा हूँ, लेकिन प्लीज ग्रैनी पीटर्स, एक कार्ड चुनिए, कोई भी कार्ड चुनिए। शो शुरू हो रहा है। क्या तुमने वो आवाज सुनी? कैसी आवाज? ये आवाज गमी के कमरे से आ रही है दोस्तों। वो सो रहा है। हाँ। बहुत भूख लग रही है, थोड़ा सा नाश्ता कर लेता हूँ। इससे तो कुछ नहीं हुआ, कुछ बना ही लेता हूँ। I'm walking in my sleep, I'm dancing in my dreams, I'm bouncing off the floor, I'm balancing on beams. I do things while I sleep, I can't do while awake.
यूनिकॉर्न कहाँ गए? वो वहाँ। वहाँ कहाँ? अरे वहाँ पर है। कहाँ कहाँ कहाँ? अब बोलो तुम्हें आवाज नहीं आई वहाँ से? गमी के कमरे में कुछ हो रहा है। हाँ, लेकिन कुछ नहीं होगा। वो बस कोई मामूली सी आवाज होगी। मुझे याद है हमने डिनर के बाद किचन साफ कर दिया था। वाओ, कितना अजीब सपना था, जैसे कि सच हो। मैं एक साथ 5 चीजें जगल कर रहा था। 5 कोशिश करता हूँ, 6 कर सकता हूँ। हाँ, और अब कोशिश करूँगा 7 की। उप्स, पहले कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम था, लेकिन अब शायद ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गया था। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों मैं अच्छा जगलर बन ही जाऊंगा दोस्तों। लेकिन सबसे पहले ये बताओ कि नहाने पहले कौन जाएगा? मैं हूँ गमी बेर, मैं हूँ गमी बेर, क्योंकि मैं हूँ गड़बड़ बड़बड़ करता गमी बेर, समझे क्या? हाँ? ये क्या? इतना बड़ा अंडा? लेकिन ये आया कहाँ से? इस अंडे में तो रिदम है, बिल्कुल मेरी तरह। हैरी! नहीं, मुझे और आइसक्रीम नहीं चाहिए। तुम ऐसा नहीं कर सकते। वाह, लगता है ये मुझे पसंद करता है। बेचारा बहुत नाजुक लगता है, ध्यान रखना पड़ेगा। हम्टी डम्टी बाल बाल बच गया। कमी, सबसे पहले तो मुझे ये पता लगाना होगा कि इसके अंदर है क्या। समझ गया। ओके, इसमें रिदम है, बिल्कुल मेरी तरह, और इससे नाचना और गाना भी पसंद है, बिल्कुल मेरी तरह। इसका मतलब हुआ कि ये बिल्कुल मेरी तरह है। वूजी वूजी पटूजी, हैरी! हैरी, ध्यान से सुनो, मेरे पास एक खुशखबरी है। क्या? क्यों? कौन? कब? कहाँ? मैंने एक अंडा दिया है। क्या? मैंने कहा मैंने एक अंडा दिया है। हाँ, वो तो मैंने सुना। अच्छा होता अगर तुमने कुछ और ही कहा होता। अब जल्दी चलो और उसे देखो, आ जाओ। कहा था ना, कैसा लगा मेरा अंडा? प्यारा है ना? मेरे जूनियर को हाय कहो। हेलो जूनियर। क्या हाय कहो? सुनो कमी, मुझे ये बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा है। इसमें रिदम है, बिल्कुल मेरी तरह। अभी तुम्हें दिखाता हूँ, ओके? टा। ये हुई ना बात। देखा हैरी, इससे अब साबित हो जाता है कि ये अंडा मेरा ही है। लेकिन गमी, तुम अंडे नहीं दे सकते। चिड़िया अंडे देती हैं। तुम चिड़िया हो क्या? हाँ, नहीं हूँ, लेकिन चिकन डांस तो कर सकता हूँ। पक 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 पक। टर्टल्स जैसे रेप्टाइल्स भी अंडे देते हैं। क्या तुम भी एक रेप्टाइल हो गमी? एक बार मैं सपने में बना था।
बहुत कूल है ना? और तो और प्लैटिपस भी अंडे देते हैं। क्या तुम प्लैटिपस हो? अब ये थोड़ा ज्यादा हो गया। ठीक है, तुम ना तो चिड़िया हो, ना रेप्टाइल और ना ही प्लैटिपस। तो तुमने अंडा कैसे दिया? शायद इसे चिड़िया यहाँ छोड़ गई हो। नेचर को कौन रोक सकता है? गमी, तुमने ये अंडा नहीं दिया है। ऐसा नहीं हो सकता। समझ में आई बात? हाँ बिल्कुल आ गई। बताओ क्या? यही कि इस अंडे को मैंने ही जन्म दिया है। चलो अब इसे घुमाने ले चलते हैं। लेकिन ठीक है। सच कहूँ तो हैरी, सुबह की धूप में चलने और एक्सरसाइज करने से दिन और भी अच्छा हो जाता है और हेल्थ भी अच्छी हो जाती है। एक्चुअली गमी, वाओ, वो देखो बॉल। चलो जूनियर, करते हैं थोड़ी सी मामा मस्ती। Let's hear the whistle blow. It's time to let it go. All for one and one for all. ऐसे तो अंडा टूट जाएगा, है ना? आ जाओ मेरे शेर, अपना टैलेंट दिखाओ, किक करो। फोकस करना होगा, अपनी आंखों को बॉल से मत हटाओ। तुम्हें इस बॉल को किक मारना ही होगा जूनियर। ओके हैरी, तुम गोलकीपर बन जाओ। मेरे जूनियर को प्रैक्टिस के लिए टारगेट की जरूरत है। मुझे ये बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है। तो क्या तुम तैयार हो हैरी? नहीं। बढ़िया। और इस वक्त बॉल गमी के पास है और वो जूनियर को पास दे रहा है। जूनियर को बॉल को किक करके गोल करना है। कोई बात नहीं, अच्छी कोशिश थी जूनियर। चलो एक और कोशिश करते हैं। मैं जानता हूँ तुम ये कर सकते हो। वाओ! और गोल! तुमने कर दिखा जूनियर। नहीं! चिड़िया उड़ती हैं सुना था, लेकिन अंडे भी। मेरे जूनियर को बचाने के लिए शुक्रिया। जूनियर? हाँ, वो मैंने कल अंडा दिया ना, इसमें रिदम है बिल्कुल मेरी तरह। गमी, तुम कितने भोले हो। ये अंडा मेरी तरफ से तुम्हें एक सरप्राइज गिफ्ट है। तुम्हें वो अंडे वाला डायनासोर रोबोट चाहिए था ना? जो नाच सकता है और गा सकता है बिल्कुल मेरी तरह। वेलकम होम जूनियर। Oh, I'm a gummy सब लोग आ जाओ दोस्तों, आज हम करेंगे सेलिब्रेट। yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. 'Cause